एक ये झोटी भाई साहब को दे ही है, क्या नाम है भाई साहब? वरिंदर सिंह को। ऐसा कहाँ से? असंध से। दूसरे ब्यात में थी जी, अभी 24 किलो दूध था। 24 था ना भाई साहब? हाँ जी। एक ये भैंस दी, आ जाओ जी पास आ जाओ। इसमें अभी 19-20 किलो दूध है और ये अभी 11-12 दिन की ब्याई है। चौथे ब्यात की भैंस है, शेर हिंदुस्तान की कटड़ी है ये दोनों भैंसे भाई साहब ने मेले के लिए लिए हैं, DFA कुरुक्षेत्र के लिए। तो भाई साहब को बधाई हो, दोनों भैंस अच्छा प्रोग्रेस करें। राम राम भाई साहब।